एक गांव का पुराना मंदिर जिसकी घंटी कभी नहीं बजी। लोग कहते थे यह शापित है। कई लोगों ने कोशिश की पर घंटी कभी नहीं बजी। गांव वाले कहते कोई इसे बजा ही नहीं सकता। लेकिन एक लड़का हार मानने वाला नहीं था। एक तूफानी रात वह अकेला मंदिर पहुंचा। उसने डर पर जीत पाई और पूरे विश्वास से घंटी को खींचा। सदियों से सोई घंटी गूंज उठी। गांव में आश्चर्य और विश्वास की लहर दौड़ गई। यह कहानी हमें सिखाती है, असंभव को शक्ति नहीं, बल्कि साहस और नियत ही संभव बनाती है।